मेरा एक्चुअली मदर को ऐसा है, जैसे ही सीजन चेंज होती है उसको स्नीजिंग चालू हो जाती है। दवाई या डोजेस कुछ भी करते हैं बट उसका ना इम्पैक्ट नहीं आता। क्या ये भी सॉर्ट ऑफ एलर्जी में कंसिडर होता है? कंसिडर हो सकता है। सीजन चेंज के साथ साथ एनवायरमेंट में पोलर कॉन्सेंट्रेशन भी चेंज होता है। फेब्रुअरी मार्च को एटोपिक मार्च बोला जाता है, माने कि वो सीजन में फॉल की वजह से पोलर कॉन्सेंट्रेशन बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। साथ ही साथ मानसून के आसपास वाले पीरियड में ह्यूमिडिटी की वजह से एनवायरमेंट में फंगस और पार्टिकल्स बढ़ जाते हैं और उसकी वजह से भी सिम्टम्स बढ़ते हैं। हमें लगता है कि बार बार अब बीमार पड़ रहे हैं और हमारा इम्यून सिस्टम वीक है। एक्चुअली ये वीक नहीं है, इम्यून सिस्टम नॉर्मल लोगों से ज्यादा स्ट्रॉन्ग, इसलिए सिम्टम्स डेवलप हो रहे हैं।